आइए अब हम संख्या पद्धति नंबर सिस्टम के क्वेश्चन नंबर 5 पर आते हैं। इसमें देखते हैं क्या क्वेश्चन क्या दिया है। दो संख्याओं में अंतर 14 है तथा उसका योग 20 है, उनका गुणनफल क्या होगा। अब हम देखते हैं हल करके क्या आता है। हल में माना पहली संख्या बराबर x और दूसरी संख्या बराबर y। अब क्वेश्चन में दिया गया दो संख्याओं का अंतर 14 है, x माइनस वाई बराबर 14। ये समीकरण फर्स्ट तथा उनका योग 20 है, x प्लस वाई बराबर 20। अब इसमें हम x और y की वैल्यू निकाल लेते हैं। समीकरण फर्स्ट और सेकंड, समीकरण फर्स्ट माइनस सेकंड, ये आ जाएगा। इसको हम माइनस करेंगे तो ये पार्ट कट जाएगा। यहाँ -2y बराबर -6y। ये माइनस का चिन्ह कट जाएगा। 2 3 6 y बराबर 3। हमें y की वैल्यू निकल गया तो इसको समीकरण थर्ड मान लेते हैं। अब समीकरण फर्स्ट हुआ सेकंड से x माइनस वाई बराबर 14। x की वैल्यू नहीं दिया गया है, y की वैल्यू 3 बराबर 14। x बराबर 14 प्लस 3, x इज इक्वल टू 17। अब हमारा x की वैल्यू भी निकल के आ गया। इसका समीकरण फोर्थ मानेंगे। अब क्वेश्चन में देखते हैं। x की वैल्यू 17 आया, समीकरण फोर्थ इसको मान लेते हैं। अब क्वेश्चन में देखते हैं क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है। उनका गुणनफल क्या होगा, मतलब x और y का गुणनफल क्या होगा। x और y हमें निकालना है। तो x की वैल्यू हमें दिया है 17 गुणे y की वैल्यू 3 बराबर 51। यही हमारा आंसर। थैंक यू।